तो दोस्तों सबसे पहले हमें जो चक्का है इस चक्के को निकाल लेना है। अभी हम सी ऑटो सेंटर झुंझुनू में हैं और दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि जो अपने पास बाइक है उस बाइक के अंदर जो आगे वाला जो चक्का होता है चैन का, यदि ख़राब हो जाए तो हमें क्या करना चाहिए, वो चेंज हो जाता है। तो दोस्तों देखिए एक साइड का आगे वाला जो यहाँ पर ये चेन स्पॉकेट का जो चक्का दिखाई दे रहा है वो ख़राब है। तो दोस्तों हम इसकी एवज में दूसरा लगा सकते हैं, इसको हटा रहे हैं और हम नया लेके आ रहे हैं। ये देखिए दोस्तों ये कोई नया है अपने पास और आप पुराने वाला देख रहे हैं उसकी कंडीशन कितनी ख़राब हो चुकी है। तो दोस्तों ये हम इसके अंदर अभी डालने वाले हैं और इससे चैन जो है वो एक बार के लिए आप चला सकते हो, काम चल जाएगा इसके अंदर। और यदि पीछे वाला कट जाता है तो दोस्तों आप वो भी इसमें इसी प्रकार से डलवा सकते हैं या न्यू डलवा लें। लेकिन दोस्तों आगे वाला कट जाता है तो आप एक बार के लिए काम चला सकते हैं 5,000 किलोमीटर के लिए। फिर इसके बाद में आप नया जो चैन स्पॉकेट है वो डलवा सकते हैं।